हेलो दोस्तों, आप सभी को हमारे यूट्यूब चैनल अभिनव क्लासेस में मोस्ट वेलकम है दोस्तों। तो दोस्तों इस वीडियो में जानेंगे आरआरबी एनटीपीसी जो आप लोग जो है कि सेकंड एग्जाम भी दे दिए हैं, रिजल्ट भी आई होप कि आ गया होगा आप लोगों के लिए। इस वीडियो में बात करेंगे जो आरआरबी एनटीपीसी टाइपिंग टेस्ट लेता है, किस रूल पे रहता है, किस फार्मूला के बेसिस रहता है, कितने मिस्टेक जो है इग्नोर किए जा सकते हैं। सबसे पहले तो कौन कौन पद के लिए है वो तो होता है ये आपका टाइपिंग टेस्ट, तो वो बता देते हैं। देखिए पहला है जूनियर कम अकाउंट असिस्टेंट, सीनियर क्लर्क कम टाइपिस्ट, सीनियर टाइम कीपर। तो इस तरह के अगर पद होंगे तो आपको जो है कि टाइपिंग टेस्ट देना पड़ेगा। गाइडलाइन फॉर आरआरबी एग्जाम टाइपिंग टेस्ट अकील्स, दिस टाइपिंग टेस्ट फॉर क्वालिफाइंग नेचर एंड कैंडिडेट अक्वायर्ड मिनिमम टाइपिंग स्पीड इन द टेस्ट विल बी फर्दर कंसिडर द फाइनल मेरिट लिस्ट। अब दोस्तों यहाँ पे ये क्लियर कर रहा है कि ये जो टाइपिंग टेस्ट है क्वालिफाइंग नेचर का है, और ये जो आपका इसमें क्वालिफाई करते हैं तो आगे जो है आपका फाइनल मेरिट लिस्ट के लिए जो है कि आपका नाम अनाउंस किया जाएगा। उसके बाद देखिए अगर बात करेंगे रिक्वायरमेंट क्या होता है इसमें, तो हिंदी इंग्लिश दोनों होता है। यहाँ पर हिंदी इंग्लिश की बात करेंगे यहाँ पर द रिक्वायर्ड क्वालिफाइंग स्पीड, देखिए रिक्वायर्ड क्वालिफाइंग स्पीड टाइपिंग टेस्ट 25 वर्ड्स पर मिनट इन हिंदी। हिंदी के लिए आपको 25 वर्ड होना चाहिए पर मिनट। उसके बाद अगर बात करेंगे और इंग्लिश में जो 30 वर्ड्स पर मिनट इंग्लिश में। द कैंडिडेट आर रिक्वायर्ड टू अटेम्प्ट आइदर इंग्लिश और हिंदी। यहाँ पे ये क्लियर कर रहा है नोटिफिकेशन में, या तो हिंदी चॉइस कर सकते हैं या तो इंग्लिश चॉइस कर सकते हैं। अब आगे जो पढ़ते हैं, द ड्यूरेशन ऑफ द टेस्ट विल बी TEN any 10 minutes if a candidate does not qualify in above mentioned typing speed, then he/she will be considered unsuccessful in typing test skills, as he/she will not be considered further whatever be the marks obtained by him/her the final written test। कहने का मतलब है यहाँ पर कोई कैंडिडेट अगर इस स्पीड को पार नहीं कर पाता है तो वो जो है कि फर्दर जो रिजल्ट के लिए काउंट नहीं किया जाएगा। उसका जो नाम है वो फाइनल रिटर्न टेस्ट जो है उसको काम नहीं आएगा। इसमें यहाँ पे क्लियर कर दिया है, क्योंकि आप अगर यहाँ पे असफल हो जाते हैं तो आपको आगे फर्दर कुछ नहीं किया जाएगा आपका जो है कि। तो उसके बाद नेक्स्ट बात करेंगे इसमें कैंडिडेट टू इज दियर। अब यहाँ पे एक चीज़ लिखा है दोस्तों, तो ये तो आपका नोटिफिकेशन में लिखा है, कैंडिडेट टू यूज देयर आउन टाइप राइटिंग मशीन की पंचिंग टाइपिंग ऑफ आइदर हिंदी और इंग्लिश एंड आरआरबी विल नॉट बी प्रोवाइड एनी टाइप राइटिंग मशीन वाट एवर बी द रीजन टाइप राइटर मशीन ब्राउड बाय द कैंडिडेट डेवलप्स एनी स्नैग और फेल्स ड्यूरिंग द टेस्ट नो एक्स्ट्रा टाइम अल्टरनेटिव अरेंजमेंट। तो ये दोस्तों ये नोटिफिकेशन में लिखा है, लेकिन ऐसा नहीं होगा। इस बार जो है कि कंप्यूटर बेस्ड होगा। देखिए कंप्यूटर बेस्ड यानी कि आपका जो होगा यहाँ पे कंप्यूटर दिया जाएगा, इस पे आपका टाइपिंग टेस्ट होगा। तो दोस्तों उसके बाद नेक्स्ट बात करेंगे मिस्टेक कितना प्रतिशत काउंट होता है, तो इनके बारे में भी डिस्कस कर रखा हूँ। तो थोड़ा सा इसको नीचे करते हैं स्क्रॉल को। बात करते हैं ये आपका मेन फार्मूला है। तो यहाँ देखिए जो आपका एज पर फार्मूला यहाँ पे लिखा हुआ है नंबर ऑफ टोटल वर्ड्स टाइप, जितने भी नंबर आप टाइप करेंगे ठीक है, माइनस लगा लिए नंबर ऑफ द नेट मिस्टेक इंटू 10, ये फार्मूला अप्लाई होगा। और टाइम टेस्ट जो है कि यहाँ पे बट्टे में क्या हो जाएगा टाइम टेस्ट। दोस्तों एक बात आप लोगों से और करना चाहता हूँ, यहाँ 10 मिनट न दे के 5 मिनट में भी करा सकता है, हर कुछ को आधे आधे, क्योंकि वहाँ पे नंबर ऑफ कैंडिडेट जो अपियर होंगे इसको अकॉर्डिंग यहाँ पे किया जाएगा। आफ्टर कंप्लीटिंग दिस passage one before the allowed time कैंडिडेट में रीटाइप द होल पार्ट ऑफ टेस्ट। देखिए कहने का मतलब जितना आपको दिया गया है ना करने के लिए, मान के चलिए कि आपको 2000 वर्ड यहाँ पे दिया है, अगर आपको 10 मिनट का टाइम दिया है यहाँ पे, अगर 10 देखिए थोड़ा सा मैं डिटेल से करता हूँ। अगर टाइम आपको जो दिया है 10 मिनट का टाइम दिया है और 10 मिनट में आपको करना कितना है
200 वर्ड टाइप करना है। कितना करना है? 200 वर्ड टाइप करना है। आपने क्या किया, 8 मिनट में जो है कितना वर्ड टाइप कर दिया? तो 2000 वर्ड जो है आपने टाइप कर दिया। तो 2000 वर्ड जो आप टाइप कर रहे हैं, तो आपके पास कितना मिनट बच गया? यहाँ पे आपको पास रेस्ट ऑफ 2 मिनट बच गया है। तो ये 2 मिनट में आपको खाली नहीं बैठना है, यहाँ पे फिर से पैराग्राफ आपको ओपन हो जाएगा। और इस पैराग्राफ करने का मतलब है कि ये एक्स्ट्रा अगर करते हैं आप, तो आपका जो है कि नंबर इसमें जुटेगा। जब मान के चलिए 2 मिनट में आप कितना करते हैं, 2 मिनट में अगर मान के चलिए आप कुछ भी कर सकते हैं, या जो भी है आपका स्पीड, 2 मिनट में अगर मान के चलिए 150 भी आप कर लेते हैं, तो 150 जो है आपका ये काउंट हो जाएगा आपका 2000 प्लस। तो आपका जो स्कोर काउंट होगा वो हो जाएगा आपका 2000 प्लस में 150, ठीक है, इतना पे काउंट होगा, यानी कि 2150 आपका ये वर्ड हो जाएगा। इसके ऊपर आपका स्पीड निकाला जाएगा। तो ध्यान रखिएगा वहाँ पर ये गलती ना हो कि टाइम जो आपका बचे तो उसको भी उपयोग किए, चाहे वो 10 सेकेंड बचे वो, चाहे वो 30 सेकेंड बचे। तो दोस्तों इस टॉपिक के ऊपर मैं एक वीडियो लाऊंगा और उसमें फुल प्रोसेस बताऊंगा, टॉपिक बाय टॉपिक। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिए। चैनल पे पहली बार है तो चैनल को दोस्तों सब्सक्राइब कर लीजिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग दोस्तों।